खांसी सबसे आम कारणों में से एक है जिसके लिए माँ बाप अपने बच्चों के लिए मेडिकल की हेल्प चाहते हैं। तीव्र खांसी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के संक्रमण यानी सामान्य सर्दी के कारण होती है और प्री स्कूल और स्कूली बच्चे साल में 6 से 8 बार इस तरह के संक्रमण से पीड़ित हो सकते हैं, जिससे उन्हें दिन में 140 बार खांसी हो सकती है। वो सूखी खांसी, हैकिंग खांसी जो आपके बच्चों को दिन में परेशान करती है और रात में जगाए रखती है, बिना किसी चेतावनी के आती है और हफ्तों तक रह जाती है। एक सूखी खांसी जिसे अनप्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है क्योंकि ये बहुत ज्यादा बलगम या कफ नहीं लाती और सर्दी के अंत में या किसी अड़चन के संपर्क में आने के बाद विकसित हो सकती है, जैसे कि धूल या धुआं। ये एक चिड़चिड़ी और सूजन वाले रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का लक्षण है। तो आज हम बात करेंगे एक ऐसी मेडिसिन के बारे में जो आपके बच्चों जो 3 साल के हैं या उनसे अबव है में सूखी खांसी को दूर करने में हेल्प करेगी। तो आइए जानते हैं इस मेडिसिन के बारे में। पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल ग्रो ऑनलाइन। तो आज हम बात करेंगे बलगम वाली खांसी की सिरप के बारे में जिसका नाम है एस्कॉरल डी जूनियर सिरप। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। तो आइए जानते हैं इसके कुछ यूजेस के बारे में। तो एस्कॉरल डी सिरप का इस्तेमाल मुख्य रूप से सूखी खांसी के ट्रीटमेंट के लिए किया जाता है। खांसी वायु मार्ग से जलन जैसे एलर्जी, बलगम या धुआं को साफ करने में और संक्रमण को रोकने में बॉडी का एक तरीका होता है। एक सूखी खांसी में सुरसुरी होती है और कोई उग्र या गाढ़ा बलगम भी नहीं बनता है। अब बात करते हैं इसके बेनिफिट्स की। तो सूखी खांसी में राहत पहुंचाने वाली एस्कॉरल डी जूनियर सिरप 3 मेडिसिन फिनाल्फिरेन, क्लोरफेनारामाइन मैलेट और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड से मिलकर बनी है। फिनाल्फिराइन एक डीकंजेस्टेंट है जो नाक में जमाव या जकड़न से राहत प्रदान करने वाली छोटी रक्त वाहिकाओं को संकुचित करती है। क्लोरफेनारामाइन मैलेट एक एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों को जैसे नाक बहना, आंख से पानी बहना और छींक आने की स्थिति में राहत पहुंचाता है। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड एक कफ सप्रेसेंट है जो मस्तिष्क में कफ केंद्र की गतिविधि को कम करके खांसी में राहत देता है। अब बात करते हैं इसकी इंग्रेडिएंट्स की। तो इसमें फिनाल्फिराइन, क्लोरफेनारामाइन मैलेट और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड एक्टिव इंग्रेडिएंट्स की फॉर्म में होता है। अब बात करते हैं कि इसे यूज कैसे करना है। तो बच्चों को 2.5 ml से 5 ml 3 टाइम देना है। खुराक और अवधि आपके बच्चों की उम्र, बॉडी के वजन पर निर्भर करेगी, इसीलिए अपने बच्चों की डॉक्टर से आप जरूर कंसल्ट करें ताकि उन्हें खुराक और टाइम किस तरीके से देना है। अब बात करते हैं इसकी साइड इफेक्ट्स की। तो ज़्यादा साइड इफेक्ट्स को किसी भी मेडिकल अटेंशन की जरूरत नहीं होती क्योंकि वो खत्म हो जाते हैं जैसे ही आपका बच्चा मेडिसिन को अडॉप्ट कर लेता है। लेकिन अगर इनमें से कोई भी साइड इफेक्ट्स है तो आप अपने बच्चों के डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। तो इसके कुछ साइड इफेक्ट्स है मतली, उल्टी, भूख में कमी और सर दर्द होना। अब बात करते हैं इसकी पैकेजिंग की। तो ये 60 ml की बॉटल में आता है और इसकी प्राइस 90 रुपीज है जो कि आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा एस्कॉरल डी जूनियर सिरप का रिव्यू। अगर आपको मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप मिलती रहे। और मेरे इंस्टाग्राम हैंडल को भी फॉलो करना ना भूलें, दैट इज ग्रो ऑनलाइन। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। टेक केयर, स्टे सेफ, बाय।